आज हजारीबाग में कोरियन थेरेपी सेंटर हुरुरू में आज एक एमएन वर्मा सर हमारे कैरोप्रैक्टिक स्पेशल आए हुए हैं और आज पैरों को देख सकते हैं कि जो प्रॉब्लम होती है छोटी बड़ी हो जाती है हमारी। पहले पेशेंट है, इनका जो प्रॉब्लम है मेनली वो है कि इनके एक तो कान में आवाज आ रहा है, ठीक है, पिछले 3 महीने से, और सर्वाइकल में इनका C2C3 हड्डी जो है वो थोड़ा सा डिजेनरेटिव, थोड़ा बिल्कुल लूज रख दीजिए, छोड़ दीजिए, लूज कीजिए। ये हम लोग एंकल का एडजस्टमेंट कर रहे हैं। गर्दन बॉडी सीधा रखिए, 11 सांस लीजिए, छोड़िए। अच्छा लग रहा है, पूरा हल्का महसूस हो रहा है। ट्रीटमेंट करने के दौरान कहीं कोई पेन आया आपको? नहीं। आराम लग रहा है, रिलैक्स लग रहा है?